दोस्तों, आपने दुनिया के अमीर लोगों के बारे में तो सुना ही है, लेकिन क्या आपने कभी अमीर कुत्ते के बारे में सुना है? नहीं सुना है? चलिए मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, जर्मन शेफर्ड प्रजाति का यह कुत्ता दुनिया का सबसे अमीर कुत्ता है। इस कुत्ते का नाम गंथर है। गंथर के पास लगभग 14.5 करोड़ डॉलर यानी कि 9 अरब 71 करोड़ 50 लाख रुपए की संपत्ति है। गंथर के पास दौलत शोहरत की कोई कमी नहीं है। गंथर का ख्याल रखने के लिए नौकरों की पूरी फौज है। दोस्तों, गंथर को लेकर आपका क्या कहना है? कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के लिए यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।